فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وقال الله تبارك وتعالى فصل لربك وانحر قابل صد احترام سامعین محترم, قربانی کے احکام و مسائل ہم ہر سال سنتے ہیں, ہمیں مسائل کی آگاہی بھی ہے, اس لیے بغیر کسی زیادہ لمبی چوڑی تفصیل کے اختصار کے ساتھ ہم کوشش کریں گے کہ مختصر وقت کے اندر قربانی کے جمیع مسائل کو ذکر کر دیا جائے. بس اشارہ کرنا ہی مقصود ہوگا, وہ کمی بیشی محسوس ہو تو بقیہ نماز کے بعد احباب سوال پوچھ سکتے ہیں. قربانی کرنے کے مقاصد میں سے سب سے بڑا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ انسان اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے, تقرب الہی کے حصول کے لیے قربانی کرے. اس کے اندر ریاکاری, نمود و نمائش, کسی پر فخر کرنا, کسی کو یہ باور کروانا کہ تمہاری قربانی 60,000 کی ہے, میری 1.5 لاکھ کی قربانی, اس طرح کی جتنے بھی عزائم اور جتنے بھی انسان کے مقاصد اور ارادے ہوں, تو سمجھ لیجئے کہ ایسے آدمی کی قربانی میں اخلاص نہیں ہے, اس کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے یہ فرما دیا, سورۃ الانعام کی 162 نمبر آیت ہے, قل ان صلاتی, پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اعلان فرما دیں کہ میری نماز نفل یا فرض, نسکی میری قربانی, محیایا حتیٰ کہ میری زندگی کا ایک ایک لمحہ, ومماتی میری موت, للہ رب العالمین ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کی خوشنودی نمود و نمائش ہمارا مطمع نظر نہیں ہونا چاہیے. قربانی کرنے کے کئی ایک فوائد حاصل ہوتے ہیں. سب سے پہلا فائدہ تو یہ حاصل ہوتا ہے کہ قرآن کے حکم پہ اور سنت ابراہیمی پر انسان عمل پیرا ہو جاتا ہے. دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنی آل اولاد پر کشادگی کے ساتھ خرچ کرتا ہے. سال بھر میں اللہ کی وہ نعمتیں جو اولاد صحیح معنوں میں استعمال نہیں کر پاتی, یا اکثریت کے ساتھ ایسے مسائل ہوتے ہیں, ان دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ کی جانب سے رزق میں کشادگی اور فراوانی ہو جاتی. چوتھا مقصد یہ ہے کہ قربانی سے غربا, یتامہ, مساکین کے ساتھ ہمدردی اور انسیت کا ماحول پیدا ہوتا ہے. پانچویں حکمت اور اس کا مقصد یہ ہے کہ قربانی سے انسان کے اندر اللہ کا شکر کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں جانور قربان کرنے کا حکم دیا. اگر ایسا ہوتا کہ جیسے جدو الانبیاء پیارے ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری پھیرنے جا رہے تھے, اللہ نے آزمائش مقصد تھی, اگر آزمائش نہ ہوتی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو ایمان کے اور استقامت کے بہت بڑے بلند پہاڑ تھے وہ تو کر جاتے, لیکن کیا قیامت تک آنے والے میرے اور آپ جیسے گناہگار اور کمزور ایمان کے مالک مسلمان اتنی عظیم قربانی دے سکتے تھے؟ یقیناً نہیں دے سکتے تھے. تو اس سے بھی ہمارے اندر اللہ کی ذات کا شکر ادا کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. اور قرآن میں بھی اللہ نے یہی درس دیا ہے, سورۃ الحج کی 37 نمبر آیت ہے, فَقُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ, قربانی کا گوشت خود بھی کھاؤ, مانگنے والے غربا کو بھی دیں. سفید پوش لوگ جو مانگتے نہیں ہیں, سوال کے لیے ہاتھ پھیلاتے نہیں, ان کو بھی دیں. اور یہ جانور ہم نے تمہارے مسخر کیے,
दुनिया के अंदर तुम इनसे बाज जानवरों का दूध इस्तेमाल करते हो, गोश्त इस्तेमाल करते हो, बाद पे सवारी का भी काम ले लेते हो, और हत्ता के ऐसे अल्लाह ने तुम्हारे मुसखर कर दिए, मुती कर दिए कि तुम इनकी गर्दन पे छुरियां तक चला देते हो, और ये अल्लाह का हुक्म है और ये अल्लाह के हुक्म के बगैर ऐसा नहीं हो सकता। फरमाया कि ये सारी चीज़ें इसलिए हैं लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम अल्लाह के शुक्र गुजार बंदे बन जाओ। कुर्बानी का हुक्म क्या है, क्या ये वाजिब और फ़र्ज है, क्या ये मुस्तहब है, कर लें ठीक है ना करें कोई भी मसला नहीं। तो इसमें याद रखें कि जिस आदमी को अल्लाह ने इस्तताअत दी है घर का राशन पानी पूरा करने के बाद, अगर मकान रेंट पे है, मकान का किराया देने के बाद, बिजली के बिल अदा करने के बाद, अगर उसके पास माली इस्तताअत मौजूद, कुर्बानी का जानवर सारे का सारा खरीद सकता है या कुर्बानी के बड़े जानवरों के अंदर हिस्सा शामिल कर सकता है, अगर उसके पास इतनी माली इस्तताअत मौजूद है तो उस साहब इस्तताअत के लिए कुर्बानी करना फ़र्ज है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की आयत हमें सिखाई, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, अल्लाह के लिए नमाज पढ़े और अल्लाह ही के लिए कुर्बानी करें। अरबी का एक कायदा है अल अमरु लिल वुजूब, अमर का सीगा, हुक्म का सीगा, अल्लाह जहाँ पे हुक्मन कोई बात कह दे तो वो वजूब पर दलालत करती। अल्लाह ने यहाँ पे हुक्मन फरमाया वन्हर, कुर्बानी करें, तो ये अल्लाह का हुक्म है, तो साहब इस्तात के लिए ये कुर्बानी करना लाजिम है और फ़र्ज है। और इब्ने माजा की 3123 नंबर रिवायत के मुताबिक अबू हुरैरा बयान करते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काना लहू सआतुन, जिसको अल्लाह ने माली वसअत दी है, वलम युज़ही, इसके बावजूद कुर्बानी नहीं करता, फला यक़रबन मुसल्लाना, ये इतना बुरा आदमी है, इसको चाहिए कि हमारी ईदगाह के करीब ही ना आए। इसको इस्लाम ने इतना नापसंद जाना है कि अल्लाह ने माल दिया है, अपना इसका कोई कमाल नहीं है, अल्लाह का दिया हुआ माल है, और अल्लाह ने हुक्म दिया है कि इस माल में से थोड़ा सा माल मेरी राह में जानवर खरीद के कुर्बान कर दे। मेरा हुक्म मानने के बावजूद और मेरा हुक्म आने के बावजूद ये कुर्बानी नहीं करता। फरमाया कि ऐसे आदमी को चाहिए कि वह हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। इस ज़िमन में एक दो गुजारिशात में वाज़े करता चलूँ, आजकल हमारे बाज़ अहबाब को ये गलत फहमी लाहक हुई और अवामुन नास पे गलत फहमी को फैलाना भी शुरू कर दिया। इस्लाम ने यह कैद लगाई है कि जिसके पास कुर्बानी की इस्तताअत है, बाज़ साथी कहते हैं कि जो साहबे निसाब है, यानी कि ऐसा आदमी जिसके पास इतना माल मौजूद है कि उसमें से ज़कात अदा कर सकता है, उसके लिए कुर्बानी लाजिम है। ऐसी कोई बात नहीं, निसाब की कैद को ना कुरान की किसी आयत में है और ना अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, ये निसाब की कैद सिर्फ ज़कात के मौका पे है, कुर्बानी के लिए कोई कैद नहीं। कुर्बानी के लिए सिर्फ इतनी कैद है कि अगर आपके पास माल मौजूद है, आप जानवर खरीद सकते हैं या उसमें से जानवर में हिस्सा डाल सकते हैं, तो आप पर कुर्बानी करना लाजिम है। दूसरी ये भी गलतफहमी फैलाई जाती है कि घर के अंदर अगर चार कमाने वाले इतना कमाते हैं कि वो कुर्बानियां खरीद सकते हैं तो चारों के चारों पर कुर्बानी करना लाजिम है, ये भी गलतफहमी है। ऐसा कोई मसाला नहीं, घर का सरबराह कुर्बानी कर दे, बाकी औलाद में से चाहे कोई कमाता है या नहीं कमाता, अगर उनका किचन एक है, सभी माँ बाप के साथ मिलकर इकट्ठे रहते हैं, अगर घर का सरबराह कुर्बानी खरीद के कर देता है सारी औलाद की जानिब से हो जाएगी। अगर कोई औलाद ऐसी है जो माँ बाप से अलग थलग रहती, उनका किचन अलग है, तो फिर वो कुर्बानी भी अलग ही करेंगे। इसकी दलील क्या है, जनाब अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, उनसे सवाल किया गया, कानत वहाया कैफ कानत वहाया अला अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहतरम ये बताएं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपकी कुर्बानियों का अंदाज क्या होता था। अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, कान अर्रजुल युज़ही बिश्शाति अन्हु व अन अहली बैती, एक आदमी एक बकरी अल्लाह के लिए कुर्बान करता, वो अपनी जानिब से भी करता था और अपने
अहलो अयाल की जानिब से भी करता था। दो बातें समझ में आती हैं, एक तो घर का सरबराह जो है उसकी कुर्बानी पूरी फैमिली के लिए किफायत करेगी, अलग अलग से हर एक को कुर्बानी करना ये शरअन कैद नहीं है, शर्त नहीं है, अगर कोई अपनी खुशी से करना चाहे अलग बात है। दूसरी बात यह भी समझ में आती है कि जहां पर हम बकरे खरीदते हैं मुजक्कर, तो वहां पे बकरी करना भी जायज है। कुर्बानी के जो चार जानवर अल्लाह ने बयान किए हैं गोया के वो आठ जानवर हैं। आज कुर्बानियों के महंगा होने की बहुत बड़ी वजह यह है कि हम में से हर आदमी मुजक्कर तलाश करता है, बकरा है, बैल है, ऊंट है, हालांकि अगर इनकी मोनस किस्म जो है वो भी अगर कुर्बान कर ली जाए अजर में कोई कमी नहीं आती, और हो सकता है कि वो बाजार से आपको सस्ती भी मिल जाए। तो ये दो मामले इस बारे में हमें भी जहन नशीन कर लेने चाहिए। और ये रिवायत जामे तिर्मिजी किताबुल अज़ाही के अंदर 1525 नंबर पर यह रिवायत है। कुर्बानी करने वाले के लिए शरायत क्या है? पहली शर्त तो यह है कि कुर्बानी करने वाला सहीहुल अकीदा होना चाहिए, मुशरिक और बिती नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल्लाह इहतजरत तौबता अन कुल्ली साहिब बिदअतिन हत्ता यदाहा। बिदती आदमी जब तक बिदत पे कायम रहता है वो तब तक जितनी मर्जी तौबा करता रहे अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल नहीं करते, जब तक वो बिदत को छोड़ नहीं देता। तो मुशरिक आदमी वो तो अल्लाह के साथ करता ही शिरक है, वो जितनी मर्जी इबादतें कर ले उसकी कोई भी इबादत अल्लाह के यहाँ काबिले कबूल नहीं है। दूसरी बात यह है कि बाल और नाखून ना काटे जाए, इसके बारे में दलाइल हम पहले बयान कर चुके हैं। अब कुर्बानी का जानवर कैसा होना चाहिए? कुर्बानी का जानवर कुरान के अल्फाज में बहीमतुल अनआम में से होना चाहिए। सूरतुल हज के अंदर अल्लाह ने फरमा दिया, वलिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसकन लियज़कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम। ये बहीमतुल अनआम की कैद लगाई है, और इसके अंदर जनाब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने इमाम मुजाहिद और कतादा वगैरह का मौकफ ये है कि इसमें गाय बैल, गाय ऊंट और बकरी और भेड़, ये चार जानवर नर और मादा, आठ जानवर बहीमतुल अनआम के अंदर आते हैं। आठवें पारे में अल्लाह ने आठों जानवर मुजक्कर और मुअन्नस के नाम लेके बयान किए, तो इन आठ जानवरों के अलावा नौवां कोई जानवर कुर्बानी के लिए इस्तेमाल ना किया जाए। दूसरी शर्त यह है कि जो जानवर हमने कुर्बान करना है उसको उतनी उसकी उम्र होनी चाहिए जो शरीयत ने मुकर्रर की है। जानवर शरी महदूद उम्र को पहुंचता हो, और उसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ला तज़बहू इल्ला मुसन्नतन। जानवर वो कुर्बान करना है जो कम अज कम दो दांता हो, दोंदा जानवर होना चाहिए। हाँ अगर जानवर कम पड़ गए हैं, तलाश के बावजूद मिल नहीं रहे, या किसी के पास अगर माली इस्तेआत नहीं है, बल्कि ये गुजर नहीं जानवर मिल नहीं रहा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फतज़बहू जज़अतन मिन अफ़्दान। वो भेड़ की नस्ल में से एक साल की उम्र का जानवर जो दोता नहीं होता वो कुर्बान कर सकता है। ये सिर्फ भेड़ की नस्ल में से है, बकिया जानवरों के लिए ये कैद नहीं है। तीसरी शर्त, जानवर पांच किस्म के ऐबों से पाक होना चाहिए। जानवर का कान ना कटा हुआ हो, कान चीरा हुआ हो ना हो, और कान के अंदर कोई सुराख ना हो, जानवर का आधा या आधे से ज्यादा सींग टूटा हुआ ना हो। हाँ अगर थोड़ा बहुत अगर भुर गया है तो वो कुर्बानी के लिए इस्तेमाल हो सकता है। जानवर वाजे काना नहीं होना चाहिए, वाजे लंगड़ा नहीं होना चाहिए, और वाजे बीमार भी नहीं होना चाहिए। और पांचवें नंबर पे ऐसा लागर और कमजोर और लूला लंगड़ा जानवर भी नहीं होना चाहिए कि जिस बेचारे की हड्डियों के अंदर गूदा बाकी ना रह गया हो। इन पांच उयूब से पाक जानवर, यानी दूसरे अल्फाज में यूं समझ लें कि बेदाग जानवर अल्लाह के लिए कुर्बान किया जाए। और चौथी शर्त यह है कि जानवर जो हमने कुर्बान करना है वो जानवर अपनी मलकियत में होना चाहिए। किसी का चोरी करके कुर्बान करने से अजर नहीं मिलेगा, गुनाह होगा, कुर्बान हो जाएगा लेकिन जिसका जानवर है उसको इंशाल्लाह अजर मिलेगा, चोरी करके बेचने वाला या उसकी कीमत इस्तेमाल करने वाले को अजर नहीं मिलेगा। पांचवा कायदा और कुलिया और पांचवी कुर्बानी की शर्त यह है कि जो जानवर कुर्बान करना है वो वक्ते मुअय्यन में किया जाए,
जो शरीयत ने कुर्बानी के लिए वक्त रखा है उसके अंदर अंदर किया जाए, उससे पहले या वक्त गुजरने के बाद वो जानवर कुर्बान न किया जाए। और कुर्बानी का वक्त ये है कि नमाज ईद उल अज़हा अदा करने के बाद कुर्बानी का वक्त शुरू हो जाता है और ये 4 दिन तक कुर्बानी करना जायज़ है। 13 ज़िलहज की असर तक आप 24 घंटे दिन रात जब चाहे कुर्बानी कर सकते हैं। ये जो कैद लगाई जाती है कि दिन दिन में करना है रात में नहीं करना, ऐसा कुछ नहीं है। और ये जो कहा जाता है कि कुर्बानी के दिन 3 है, ये भी गलत बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की रोशनी में दलाइल आगे हम बयान करते हैं। अब कुर्बानी के अंदर शरीक कितने हो सकते हैं, हिस्सेदार कितने? गाय के बारे में याद रखें कि 7 लोग गाय की कुर्बानी में शरीक हो सकते हैं। ऊंट के बारे में 2 रिवायात आती, एक रिवायत में जिक्र मिलता है कि ऊंट के अंदर 7 लोग शरीक हो सकते हैं, एक रिवायत में जिक्र मिलता है कि ऊंट के अंदर 10 अफराद शरीक हो सकते हैं। दोनों रिवायात अपनी अपनी जगह पे बिल्कुल दुरुस्त है। इनकी तत्बीक ये है, इनका असल मफहूम और लुबे लुबाब ये है कि जो 7 अफराद के शिरकत करने की रिवायत है वो सिहाबा का हज के मौका का अमल है। यानी कि जो लोग हाजी हैं वो ऊंट के अंदर 7 हाजी शिरकत कर सकते हैं, और जो आम लोग हैं जो गैर हाजी हैं, मेरे और आप जैसे जो इधर अपने अपने मुल्क में मौजूद हैं, वो जब कुर्बानी करेंगे तो वो अपने ऊंट के अंदर 10 अफराद शिरकत कर सकते हैं। जामे तिरमिदी की 1501 नंबर रिवायत इस बात की दलील है। कुर्बानी के आदाब में से पहला अदब यह है कि कुर्बानी का जो वक्त इब्तदा है वो कौन सा है। कुर्बानी का वक्त नमाज ईद अदा करने के बाद से शुरू होता है और 13 ज़िलहज की नमाज असर तक वक्त बरकरार रहता है। जनाब जुंदुब बिन सुफियान अल बजली रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, बुखारी और मुस्लिम के अंदर यह रिवायत है, 5500 और 1960 नंबर रिवायत। हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुर्बानियां की, हमने अल्लाह के नबी के साथ नमाज ईद अदा की। जब हम वापिस आ रहे थे हमें बताया गया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ लोगों ने नमाज ईद पढ़े बगैर या नमाज ईद पढ़ने से पहले ही जानवर कुर्बान कर दिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तमाम लोग जिन्होंने नमाज ईद अदा करने से पहले ही कुर्बानियां कर दी, उनका वो गोश्त आम ज़बीहा समझा जाएगा, आम सदके का गोश्त समझा जाएगा, लेकिन अल्लाह के यहाँ कुर्बानी काबिले कबूल नहीं है। अगर उनके पास मजीद जानवर खरीदने की या जानवर मौजूद है तो वो नमाज ईद के बाद दोबारा जानवर अदा अल्लाह के लिए कुर्बान करें। और दूसरा अदब ये भी याद रखें कि पहले दिन की कुर्बानी करना अफजल है, 4 दिन कुर्बानी करना जायज है, लेकिन अफजल तरीन दिन पहला दिन है 10 ज़िलहिज्जा का, जिसको यौमुन नहर कहते हैं, जिस दिन हम नमाज ईद अदा करते हैं। और इसकी अफजलियत की वजह यह है कि ये 10 ज़िलहज का दिन अशरा ज़िलहिज्जा का सबसे आखिरी दिन कहलाता है। इस वजह से अशरा ज़िलहिज्जा की मुनासबत से अगर कुर्बानी की जाए और पहले दिन में की जाए तो इसमें ज्यादा अजर और सवाब होता है। और इस सही बुखारी की 969 नंबर रिवायत है। तीसरा अदब यह है कि कुर्बानी रिजाए इलाही के हुसूल के लिए की जाए। जैसा कि खुतबे के आगाज में हम बता चुके हैं कि कुर्बानी करना एक इबादत है, ये कोई फैशन नहीं है। जिस तरह की हमारे यहाँ फैशन बन गया है या बना दिया गया है, नौजवान हजरात कुर्बानी करने के लिए जाते हैं और बड़े धूम धड़के के साथ जाते भी हैं, और जानवर जब लेकर आते हैं तब भी बड़े धूम धड़के के साथ आते हैं और पूरा एहतमाम किया जाता है कि उसकी तशहीर की जाए, तस्वीर बना के, वीडियोज बना के, टिकटॉक बना के मुख्तलिफ सोशल मीडिया ऐप्स पे अपलोड की जाती। तो प्यारे भाइयों, ये नमूदो नुमाइश है, अल्लाह के लिए इखलास पैदा करना चाहिए और ऐसे तमाम कामों से खुद भी बचना चाहिए और अपने अहल वयाल को और अपने पड़ोस वालों को बचाना चाहिए। चौथा अदब ये है कि अच्छी तरह छुरी तेज कर ली जाए। ये नहीं है कि जानवर को बांध दिया है, लिटा दिया है, अब हजरत सामने बैठ के छुरी तेज कर रहे हैं, ऐसा नहीं। छुरी पहले तेज की जाए और अगर जरूरत पड़ जाए ऐन मौके पर तेज करने की तो जानवर की निगाहों से ओझल होके साइड पे होके छुरी तेज की जाए, उसके सामने तेज ना की जाए। सुनन इब्ने माजा में 3172 नंबर रिवायत में अब्दुल्लाह इब्ने उमर बयान करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया बिहद्दिश शिफार,
जानवर कुर्बान करते हैं तो अपने औजार पहले अच्छी तरह तेज कर लें। वअंतुवारा अनिल बहाइम, बहाइम छुपाओ और जानवरों से छुप के अपने औजार तेज किए जाएं। वकाल इजा ज़बह अहदुकुम फलयुजहिज, और फरमाया कि जब तुम में से कोई आदमी जानवर को ज़बह करने लगे आहिस्ता आहिस्ता लाड प्यार से ना करे, मजबूती के साथ छुरी को पकड़े और जानवर को भी मजबूती से पकड़े और जितना जल्दी हो सके उसको छुरी फेर दे ताकि जानवर को कम से कम वक्त में राहत दी जा सके और उसको तकलीफ ना पहुंचाई जाए। पांचवा अदब यह है कि जानवर जब ज़बह करना है तो जानवर को किबला रुख होकर लिटाना है, जानवर भी किबला रुख हो, छुरी फेरने वाला भी किबला रुख हो। जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं सही इब्ने खुज़ैमा में 2899 नंबर रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के दिन दो मेंढे ज़बह किए और जब उनको आपने किबला रुख लिटा लिया आपने कुरान की ये आयात पढ़ी, इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफा वमा अना मिनल मुशरिकीन इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। ये अल्फाज आपने पढ़े और फिर फरमाया कि बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर, ये तकबीर के अल्फाज पढ़े और फरमाया कि अल्लाहुम्मा मिन व लक मिन मुहम्मदिन व उम्मती, ऐ अल्लाह तेरी रजा के लिए कुर्बान कर रहा हूँ, ऐ अल्लाह मेरी जानिब से और मेरी उम्मत के उन लोगों की जानिब से जिन्होंने जानवर कुर्बान नहीं किए उनकी तरफ से भी इसका अजर कबूल फरमा ले। छठा अदब यह है कि जानवर को लिटाने की कैफियत क्या है। कुर्बानी के जानवर ऊँट के अलावा, ऊँट के अलावा बाकी जानवरों को लिटाना कैसे, बाएं पहलू पर जानवर को लिटाया जाए फिर अपना पांव उसकी गर्दन पर रखा जाए और उसके बाद अपने बाएं हाथ से उसकी गर्दन को पकड़कर दाएं हाथ से छुरी चला दी जाए। सही मुस्लिम के अंदर 1966 नंबर रिवायत, जनाब अनस बिन मालिक बयान करते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो मोटे ताजे मेंढे अल्लाह के लिए ज़बह किए, ज़बहहुमा बियदी, अल्लाह के नबी ने अपने हाथ से ज़बह किए। ये भी अदब है, किसी कसाई से करवाने की बजाय अगर आपके पास इस्तेआत है खुद कर सकते हैं, हर मुमकिन कोशिश करें कि जानवर अपने हाथ से ज़बह किया जाए। वसम्मा वकब्बर, और अल्लाह का नाम लिया और तकबीर पढ़ी, ववदा रिजलहु अला सिफाहिमा, और अपना आपने कदम मुबारक उनकी गर्दन पे रखा और दाएं हाथ से आपने तेजी मजबूती के साथ छुरी फेर दी। सातवां अदब यह है कि कुर्बानी अपने हाथ से की जाए, जैसा कि ऊपर हम रिवायत वाजे कर चुके हैं। दूसरी बात यह भी याद रखें, कई हजरात खुद भी या जब कसाब से जानवर ज़बह करवाते हैं, ज़बह करने के बाद गर्दन को मोड़ के मनका तोड़ देते हैं या छुरी की नोक उसके मगज़ के अंदर, हराम मगज़ के अंदर मारते हैं, उसका नुकसान ही होता है कि जानवर सही तरह तड़प नहीं पाता, उसकी तकलीफ ख़त्म हो जाती है। और जब जानवर सही तरह तड़प नहीं पाता, हरकत नहीं कर पाता, गंदा और हराम खून उसके गोश्त में सराइत कर जाता है और बाद में फिर वो हमारी फ्रिजों के अंदर बदबू का सबब बनता है, हमारे पेटों में जाने के बाद बीमारियों का सबब बनता है। इसलिए बेहतर है कि जानवर को चंद लम्हात के लिए छोड़ दिया जाए ताकि वो अच्छी तरह हरकत करे। हम ऊपर से मजीद दबाते हैं कि इसको हिलने नहीं देना, थोड़ा सा उसको ज़रूर रिलैक्स करें ताकि वो अच्छी तरह हिले और प्रेशर से उसका खून जितना ज़्यादा हो सके बाहर खारिज हो जाए। आठवां अदब यह है कि ऊँट को नहर करना है, बाकी जानवरों को लेटा के ज़बह करना है, ऊँट को खड़ा करके नहर करना है। ऊँट को खड़ा किया जाए, बायां घुटना बांधा जाए और उसकी शाहरग पे इंतहाई तेजी के साथ खंजर की नोक मारी जाए, ये उसको नहर करने का तरीका है। ज़ियाद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं सही बुखारी में 1627 नंबर पे और सही मुस्लिम में 1320 नंबर रिवायत है, रईत इब्न उमर कहते हैं कि मैंने अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखा, अता अला रजुलिन, उन्होंने एक आदमी के पास से गुजर रहे थे, कद अनाखा बदनतहू यनहरुहा, उसने अपने ऊँट को बिठाया हुआ था। सोशल मीडिया पे आप ही वीडियोस देखते हैं, कई हजरात इस डर से कि हमें टांग ना मार दे या हमें तकलीफ ना हो बिठा देते हैं, उसके भी कई एक कबाहते हैं। सबसे बड़ा नुकसान तो ये है कि ये सुन्नत की मुखालफत हो रही है, और दूसरी बात ये है कि जब ऊँट उतना बड़ा है, जब खड़ा करके ज़बह करेंगे
उतनी जल्दी के साथ सारा खून बाहर आ जाएगा। बिठा के करेंगे, जिस्म से खून खारिज नहीं होगा, बीमारियों का सबब बनेगा और सुन्नत की मुखालफत भी होगी। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला ने उस आदमी से कहा कि इबअथ क़ियामन, अल्लाह के बंदे ऊँट को खड़ा करो और इसका बायां घुटना बांधो, फिर इसको नहर करो। सुन्नत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है। नौवां अदब ये है, अगर किसी घर के अंदर कोई औरत इतनी हिम्मत वाली है या कोई ऐसी औरत है कि उसके घर में कोई ऐसा मर्द नहीं है कि जो जानवर ज़बह करे, औरत अगर खुद जानवर ज़बह कर सकती है तो औरत का ज़बीहा हलाल है, औरत जानवर ज़बह कर सकती है, औरत का ज़बह किया हुआ खाना जायज़ है। नाफ़े रहिमहुल्लाह बयान करते हैं तो उन्होंने काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला के बेटे को सुना, वो बता रहे थे इब्ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला को, कहते हैं कि मेरे वालिदे मोहतरम के लिए एक लौंडी थी, हमारे जानवर चराया करती थी, सला पहाड़ी के पास जानवर चरा रही थी, अचानक देखा कि एक बकरी तड़पने लगी है और मरने के करीब है। उस लौंडी ने जल्दी से एक तेज धार नोक वाला पत्थर पकड़ा और उसी के साथ बकरी को ज़बह कर दिया, घर वापस ले आई, मालिक के सामने सहाबी रसूल के सामने पेश किया। सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, जब मुझे पता चला कि ये लौंडी ने ज़बह किया है, मैंने अपने घर वालों से कहा कि ला ताकुलु, इस गोश्त को खाना नहीं है, हत्ता आतिन नबी फअसअला, हत्ता के मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके सवाल पूछ लूँ, जाके सारी सूरत हाल बताई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया बिअक्लिहा, कि वो गोश्त खा सकते हो, वो ज़बीहा हलाल है। कुर्बानी के हवाले से कुछ मसाइल और भी याद रखें। बाज़ दफ़ा हम अपने पैसे बचाने के लिए कुर्बानी का गोश्त या कुर्बानी के जानवर की खाल या ओजड़ी वगैरह कोई भी ऐसी चीज़ कसाब को बतौर उजरत दे देते हैं, ये गलत तरीका है। कसाब को आप अपने पैसों से उसकी उजरत अदा करें, गोश्त अगर देना है तो हदियातन वैसे दे दें, उजरत के तौर पे आप गोश्त नहीं दे सकते। और ये जो हजरात उजरत के तौर पे ओजरी या खाल वगैरह उठवा देते हैं, ये शरण जायज़ नहीं है। कुर्बानी के बारे में चंद और मसाइल, अगर कोई जानवर खसी है तो याद रखें कि जो इस्लाम ने जानवर के अंदर उयूब बताए हैं उनके अंदर जानवर का खसी होना ऐब नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कई अमल मिलते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो दो मेंढे किए और दोनों ही मोटे तादे और खसी जानवर थे, तो खसी जानवर की कुर्बानी करना जायज़ है। मुसनद अहमद की रिवायत के मुताबिक कुर्बानी के चार दिन हैं जो हम पहले बता चुके हैं। हदीस के अल्फाज ये हैं कि कुल्लु अय्याम तशरीक रबहुन, 10 ज़िलहिज्जा का दिन योमुन नहर कहलाता है, खून बहाने का दिन उसको योमुन नहर कहते हैं, 11 ज़िलहज, 12 और 13 ज़िलहज को अय्याम तशरीक कहते हैं। अय्याम तशरीक 3 दिन और योमुन नहर 4 दिन, 4 दिन कुर्बानी करने के हैं और ये मुसनद अहमद की रिवायत है। तीसरा अमल, तीसरा अदब कुर्बानी के हवाले से, बाज़ दफ़ा हमारे अहबाब ये सवाल करते हैं क्या मैयत की जानिब से कुर्बानी की जा सकती है, तो याद रखें कि ये तमाम उलमा के दरमियान इंतहाई इख्तलाफी मसला है। राजे बात और बेहतरीन बात यह है कि मैयत की जानिब से स्पेशल खास करके कुर्बानी करना जायज़ नहीं है। आपने जो जानवर अल्लाह के लिए अपनी ज़ात के लिए कुर्बान कर रहे हैं, आप अजर में शमूलियत की दुआ कर सकते हैं कि या अल्लाह इसके अजर में मुझे भी शामिल फरमा, मेरे असातिज़ा किराम, मेरे वालिदैन, मेरे फलां फलां बुजुर्ग जो फौत हो गए, ऐ अल्लाह अजर के अंदर उन लोगों को भी शामिल फरमा। अजर में शमूलियत की दुआ की जा सकती है, ख़ास कर किसी फौजशुदा के लिए कुर्बानी करना शरण जायज़ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोश्त की तकसीम के बारे में भी हमारी रहनुमाई की, 3 हिस्से किए जाएँ, फ़कुलु वद्दखिरु वतसद्दकु, कुर्बानी का गोश्त खुद भी खाएं, ज़खीरा भी कर सकते हैं और सदका भी करना चाहिए। सबसे पहला अदब और बेहतरीन तरीका ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा सदका किया जाए और फिर उसमें से कुछ अपने लिए बचा के रखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पे उल्टी गंगा बहती है कि हम थोड़ा सा खर्च करते हैं, थोड़ा सा सदका करते हैं, बेहतरीन किस्म का गोश्त रान शान और इस तरह की चीज़ें फ्रिजें भर भर के रख लेते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
जो सदका करना है वो भी अच्छा गोश्त सदका करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई शख्स उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो अपने भाई के लिए भी वही चीज पसंद करे जो अपनी जात के लिए पसंद करता है। अगर मैं पसंद नहीं करता कि शापर के अंदर एक पाया छिछड़े डाल के मुझे भेजे जाए, तो कोई और मुसलमान भी पसंद नहीं करता कि ऐसे छिछड़े और दो चार बोटियां डाल के भेज दे, और वो क्या कहते हैं, गोगलों से मट्टी झाड़ने वाला प्रोग्राम नहीं होना चाहिए। मुनासिब आप 100 घरों में भेजने की बजाय 30 घरों में गोश्त भेज दें, लेकिन मुनासिब भेजें ताकि अगर वो एक वक्त का सालन पका सके और उनके पास भी गोश्त अच्छा मौजूद हो। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। इन्नल हमद लिल्लाह नहमदुहू व नस्ताईनुहू।